I also believe that the socialistic principles of Congress may not have been the best thing that happened to India. Because if you look at China, they, like I said, they opened up their economy in 1978. We were 13 years late. 1991. इस बंदे ने जितनी भी बातें बोली है सारी की सारी बकवास है, लेकिन मैं उतना ही कवर करूंगा जितना पॉसिबल है शॉर्ट ड्यूरेशन में. पहली बात तो चाइना को डेवलप मोर देन इंडिया बिकॉज इट डिड मोर सोशलिज्म बाय द टाइम इट ओपन्ड अप इट्स इकॉनमी. कैसे? लेट्स रीड व्हाट जॉन ड्रेस हैड रिटन ऑन द सब्जेक्ट. व्हेन चाइना अडॉप्टेड इट्स प्रोग्राम ऑफ मार्केट ओरिएंटेड इकोनॉमिक रिफॉर्म्स इन द लेट 70s, इट हैड ऑलरेडी गॉन अ लॉन्ग वे टुवर्ड्स अचीविंग द कंडीशंस दैट फैसिलिटेट ब्रॉड बेस्ड इन्वॉल्वमेंट ऑफ पीपल इन द प्रोसेस ऑफ इकोनॉमिक एक्सपेंशन. द रेलेवेंट अचीवमेंट्स कौन सी थी इसमें? लैंड रिफॉर्म्स. Now someone please ask this duffer, how will you do land reforms by capitalism? By trading? By willful transactions? Or by state redistributing the land? Bade bade aapke landholders hain, peasants sare kaam karte hain zameen ke upar. How will you do land reforms? By socialism. Second, near universal literacy in the younger age groups. How will you do that? Just yesterday I was listening ki Hyderabad mein LKG के लिए स्कूल की फीस है 3 लाख रुपए. दिस इज हाउ यू विल इंश्योर कि यंगर पॉपुलेशन सारी की सारी लिटरेट हो गई है. वी विल कंपेयर कि लिटरेसी रेट क्या था इंडिया का और चाइना का सेम ईयर में. 13 ईयर्स पहले तो छोड़ो, सेम ईयर में क्या था जब 1980s में हम देखेंगे. फोर्थ, थर्ड, अ रेडिकल रिडक्शन ऑफ एंडेमिक मॉर्बिडिटी एंड अंडर न्यूट्रिशन. नाउ हाउ विल यू सॉल्व द प्रॉब्लम ऑफ अंडर न्यूट्रिशन? By market. India कैसे solve करती है? Free rations देके. That's how you solve it. By doing socialism. Fourth, wide ranging social security arrangements. How do you ensure social security? Socialism. और last है functioning system of local governance is fifth point. Again, government involvement, socialism. Public, अगर public participation है government में. Now here's the comparison of literacy rates. 1980s में इंडिया हैड लिटरेसी रेट ऑफ ओनली 36%, चाइना हैड 69%. हु डिड मोर सोशलिज्म? लुक एट थाईलैंड 86%, हांगकांग 90%, साउथ कोरिया 93%. दिस इज समथिंग दैट पीपल डोंट इवन रियलाइज. दीज इकॉनमीज कुड बेनिफिट फ्रॉम द लिबरलाइजेशन बिकॉज द पॉपुलेशन वॉज लिटरेट. इट वॉज सिक्योर. दे हैड हेल्थ केयर. They were nourished. They were literate populations. 13 साल पहले आप और करते और भी ज्यादा फूस हो जाते. 1991 के बाद क्या ग्रोथ हुई है? I had already made a video on that. सारा फूस हो गया, कुछ भी नहीं निकली ग्रोथ. Now some of you will say कि नहीं भाई मार्केट से ही सॉल्व हो जाएगी एजुकेशन और हेल्थ केयर. See what John Rees has written about China. As reforms were ushered in through the floodgates in 1979-80, the market principles were suddenly extended to health and education, leading to a major decline in the accessibility and affordability of public services. The results give room for thought. China ne jaisi extend karne ki koshish ki market principles ko to health and education, this is what happened. Major decline in accessibility and affordability. Once again, dusri jagah pe padhte hain, much has happened in these countries other than freeing the market, such as educational expansion, public health program, extensive land reforms, determined governmental leadership in promoting economic growth, and so on. These countries, and also post-reform China, have all been well ahead of India in many social respects that have helped them to make use of the economic opportunities offered by the expansion of markets. And they were, in fact, in a better prepared position even at the inception of their market-based leap forward. To overlook these differences on some imagined ground of separating out alleged essentials from other ancillary features would be both mistaken and quite counterproductive in learning from these experiences. ये लिखा है जी John Rees ने. Land reforms देख लो जी, last para. Another area in which many of the great practitioners of growth-mediated progress have done much better than India is that of land reforms. कहाँ कहाँ हुए जी एक्सटेंसिव लैंड रिफॉर्म्स? ईस्ट एशियन कंट्रीज इंक्लूडिंग जापान, साउथ कोरिया, ताइवान एंड ऑफकोर्स चाइना. द एडवांटेजेस ऑफ अबॉलिशन ऑफ लैंड लॉर्डिज्म. अब ये लैंड लॉर्डिज्म अबॉलिश कैसे होगा? कैपिटलिज्म से होगा, सोशलिज्म से होगा? स्किप करके यहाँ पर आ जाओ फिलीपींस में. द इंडियन रिकॉर्ड इज इवन वर्स देन द जनरल सिचुएशन इन फिलीपींस. सम सक्सेस इन लैंड रिफॉर्म्स हैज बीन अचीव्ड इन वेस्ट बंगाल एंड केरला, बट द ओवरऑल अचीवमेंट्स इन मोस्ट इंडियन स्टेट्स आर क्वाइट डिसमल.
सुन लिया? एजुकेशन में देख लो, एजुकेशन में इतनी एबिस्मल इनइक्वालिटीज है इंडिया में कि कुछ लोगों को आईटी में कर दिया आगे, वो बन गए इन्फोसिस के, लेकिन चाइना, साउथ कोरिया वगैरह ने जनरल लिटरेसी पे फोकस किया। और उन्होंने क्या करा कि उनके पुअर जो लोग हैं लेकिन जो लिटरेट है, वो टॉयज बना रहे हैं, पॉकेट नाइफ्स बना रहे हैं, अलार्म क्लॉक्स बना रहे हैं। तो ये कह रहे हैं कि इट मे बी मच लेस ग्लैमरस टू मेक कंप्यूटर प्रोग्राम्स, बट द फॉर्मर टू मेक सिंपल टॉयज, पॉकेट नाइफ्स और अलार्म क्लॉक्स, देन टू डिजाइन स्टेट ऑफ द आर्ट कंप्यूटर प्रोग्राम्स, बट द फॉर्मर गिव्स द चाइनीज पुअर अ सोर्स ऑफ इनकम दैट द लेटर डज नॉट प्रोवाइड, एटलीस्ट नॉट डायरेक्टली टू द इंडियन पुअर। और आज भी हमारा फोकस बिल्कुल वहीं पर है ना। इंडिया में कितना सोशलिज्म था और कितना नहीं था, अगर उसमें वाकई कोई इंटरेस्टेड है तो ये वाली किताब उठा लो जो मैंने स्क्रीन पे लगाई है, टेलर सी शर्मन की, प्रिंसटन यूनिवर्सिटी प्रेस से पब्लिश्ड है, नेहरूज इंडिया, मिथ ऑफ सोशलिज्म। इसमें आपको पता चल जाएगा कितना सोशलिज्म था नेहरूवियन एरा में और कितना नहीं था। अब ये बंदा जो है, ये थिंक स्कूल करके चलाता है, जिस बंदे ने वीडियो शुरुआत में बोली थी, गणेश समथिंग इज नेम इज, और रणवीर अलाहाबादिया, अब क्या बोले उसके बारे में, वो बंदा खोल के बैठ जाता है कि आगे पीछे ऊपर नीचे दाएं बाएं जैसे मर्जी गंद फैलाओ, फैलाओ मेरे चैनल पे, फुल ऑन फैलाओ, मैं बस बैठूंगा और भाई ये हरकतें करनी है उसने। तो भाई साहब गंद फैला के चले गए, एक के 70 लाख सब्सक्राइबर्स है, दूसरे के पता नहीं 30-40 है, और ये चल रहा है। भाई साहब हाथ जोड़ के विनती है, बेसिक रिसर्च करके बैठ जाओ, मीडिया वैसी हमारी बिकी हुई है, आप लोग भी गंद मचाओगे तो क्या हाल होगा पब्लिक डिस्कोर्स का।